जस्ट हैव अ लुक। ये हॉस्टल कम पैलेस लग रहा है किसी का, मतलब इतना इतना ज़्यादा बिल्डिंग है इधर, मतलब खो जाएगा आप अगर अकेला घूमेगा तो इधर। स्नेहा दी, आप कुछ कहना चाहोगे? मुझे भी चाहिए। ये लिटरली कैंपस के अंदर स्विमिंग पूल है। इफ़ आप हमको ट्रस्ट नहीं करते यू कैन रीड इट। वो देखिए स्विमिंग पूल लिखा हुआ है। हाँ कसम, कैंपस तो कैंपस है यार, मस्त है एकदम, गर्दा उड़ाने वाला कैंपस है एकदम मस्त। वन मोर पैलेस, मतलब 10-12 तो होगा ही शायद, इतना में तो आदमी का पैसे ख़त्म हो जाना है यार। हम लोग आए थे उसमें है, अभी कुछ लेंगे इसके बाद जाएंगे। ये एसेंशियल है, लाइक कन्वीनियंस स्टोर। तो गाइस हमने ये लिया है, चुपा चुप्स और वो लेंगे, कन्वीनियंस स्टोर है। आगे भी तो बोलिए का आगे कुछ बोलिए। ये हमारी जुड़ीमोनी है और सास में फूलमती बन के आज लास्ट डे है कैंप का। अभी हम पोटी करके आए हैं। क्यों तुम्हारा टट्टी पे बात आके रुकता है? नहीं, अभी हम होटल गए थे, वहाँ से खा के आए हैं। इतना सारा सामान ले लिया बस के लिए, और मेरे पॉलिथीन, हाँ इतना ज़्यादा सामान ले लिया बस के लिए। बस में मस्त खा के जाएंगे। तबीयत भी थोड़ा बहुत ठीक है अभी पहले से तो। उसके बाद आपसे मिलते हैं बस में डायरेक्ट, या फिर अपने उल्टी कर दी ना सामिन खा के की खुशी है ना, नहीं और किसी और चीज़ की खुशी। मेरा फूल गाइस गया। जुड़ीमोनी, बेचारी जुड़ीमोनी, लगा दो जुड़ीमोनी। जुड़ीमोनी यहाँ जुड़ीमोनी इग्नोर कर रहे हैं। देखिए लगा के देगा अभी फूल। ये कान में मत घुसाओ यार, कुदकुदी हो रहा है पूरा। वो लग रहा है ना भूल-भुलैया का जो अगरबत्ती घुसा के रहता है। आपने नहीं नहाया ना? आपसे मिलते हैं लास्ट निकलते समय। इसकी बात मत सुनिए, ये बस हगती है, ठीक है? तो आपसे जाते समय मिलते हैं गाइस, बाय बाय। अभी मैं आपको अपना रूम दिखाने वाली हूँ। फर्स्ट डे कैसे भरा के हमने सुंदर बनाया था, अब वो खाली हो चुका है। थोड़ा थोड़ा दुख है क्योंकि वो बहुत मस्ती किया इस कैंप में। कोई कैंप में इतना सेपरेट सा पर्सनल रूम नहीं मिलता। ये देखिए सब खाली कर दिया, मैट्रेस वैट्रेस, बैग भी पैक्ड है, गमछे सूख रहे हैं। फ़ैन इसलिए मैंने ऑन करके गई थी क्योंकि कपड़ा थोड़ा सा गीला था। अब बस थोड़ा थोड़ा चीज़ है जो जिस पैक कर लेना, और तो सब सेट है गाइस। जाना है, जाते समय आपसे मिलती हूँ। इसका नाम आयशा है और ये नहीं नहाती, ये बस माथा धो रही है लड़कों को दिखाने के लिए कि ये नहाई है। सो सीरियस टॉक गोइंग ऑन। डिबेट हो रहा है ना बात हो रहा है? डिबेट हो रहा है ना बात हो रहा है? मेरा वीडियो का जुड़ीमोनी है जो भी है, मेन लीड रोल करने वाला। एक बार स्माइल कर दो जुड़ीमोनी, एक बार इधर इधर देख के प्लीज प्लीज, इट्स अ रिक्वेस्ट। एक बार देखिए जबड़ा दिखा के हंसती है ये। गाइस अपना ससुराल में बात करते हुए सो हैप्पी गाइस, डिम्पल्स आ रहा है स्माइल करते हुए। पैंट कब सूखे तब वो कपड़ा चेंज करे, नहाई ना। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं। स्नेहा दी खुशी है कि नहीं? आप जाएगा नहीं है? तो गाइस हम जा रहे हैं, आपसे मिलते हैं डायरेक्ट बस में। जूली बाय बोल दो, अब तो अलग अलग हो जाएगा हम लोग। बाय बाय अंजलि सिंफो ए मेमोरी पागल है तू, पागल। नको इस तो ट्रॉफी के हकदार कौन है? कौन? ये है मैं। ये ट्रॉफी में सबसे बड़ा है। तुम तो रहने दो। ऑपोजिट वाला तुम ही है। नहीं भूला।
गाइस तो अभी हम थोड़ा कुछ खाने के लिए लेने निकले हैं, थोड़ा बस में जो खाएंगे, देखते हैं क्या मिलता है। चलो गाइस। ऑरेंज खाओगे? ऑरेंज। तो गाइस अभी हमने इतना सामान तो ले लिया है, अब स्नेहा दीदी ले रही है क्या क्या पता नहीं, जूरी भी ले रही है। इधर देखो। बाय बाय, फिर मिलेंगे। ओके। यूनिवर्सिटी को बाय कहते हुए सब बस में रेडी है। जूरी हेलो गाइस। तो आपसे आगे मिलते हैं। 300 पहुँच के डरे, अभी बहुत थक गए तो सोएंगे मस्त। स्नेहा दी में बंदर मिला है जो हमें बाय कर रहा है। बाय गाइस, मिलते हैं जिंदगी में कभी अगर मुलाकात होगी। मिस यू। बाय बाय। बाय बाय। बोलिए। नहीं बोलिएगा, नहीं बोलिएगा, घर पहुंच गए ना आप। आना है ना, आप क्यों जा रहे हो वहाँ में? चोट से दिख रहा है। मुंह तो दिखाओ। रुको रुको। आना है। अरे चोट दिखने से कोई बात नहीं। हाँ हाँ गाइस, फ्लो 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 बोले वाह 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 वाह। ठंडी में ऐसी जीभ लप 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 लाई बोले। एक गाड़ी नहीं है गाइस, प्राइवेट को छोड़ के टोटो नहीं है हमको। देखिए ये सामान है। स्नेहा दीदी तो कुछ ज़्यादा ही कूली लग रहा है। घर पहुंच गए गाइस। घर पहुंचने की खुशी में तो इतना भी चलता है। दी कह रही थी मैं चोर लग रही हूँ, चोर तो नहीं लग रही, बच्चा चोर लग रही है, बच्चा चोर। ठंडी इतनी है कि नाक से भी धुआं निकल रही, धुआं पानी सब। तो घर में जाके मिलते हैं, मम्मी से मिलेंगे, लड्डू खाएंगे। देख सकते हो मेरी दोनों दीदी मुझे लेने आई हैं। ट्रॉली कुछ ज़्यादा हैवी हो गया था तो आधा रास्ते से बस लेने आई हैं। वो भी बोल रही थी कि आधा तक आएगी तो घर तक भी आ जाना चाहिए था। एक बार फेस तो दिखा दीजिए मेरा व्यूअर। कि मेरे कॉलोनी में बिहू मनाया गया था, मैं नहीं थी तो ज़रूर बेड़ा चौड़ी मरा होगा इन लोग। और मैं घर आ गई। होम स्वीट होम। तो आपसे डायरेक्ट फ्रेश होके मिलती हूँ मैं।